हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा ख़राब हो रहे क्रोटन की मैंने ये दोनों स्टेम निकाल कर और इसमें लगा दी थी कटिंग, क्योंकि इसकी रूट में प्रॉब्लम थी कुछ, तो एक एक करके सारी स्टेम ख़राब हो रही थी। लेकिन इसमें ये देखें न्यू ग्रोथ जो आई है वो लंबे वाले क्रोटन की आई है। अपने आप इसमें ये देखें अलग पत्तियां हैं और ये इस टाइप का प्लांट था, तो ये एक अलग वैरायटी होती है, उसका इसमें कैसे कॉम्बिनेशन हो गया पता नहीं। ये मेरा अनुभव बहुत ही निराला है कि चलो फ्लावर में तो हो जाता है कि उसके पोलिनेटर से इधर उधर आके बैठते हैं तो कलर चेंज हो जाते हैं, लेकिन इसमें ये लीफ चेंज हो गई है। इसका मुझे बहुत ही ताज्जुब हो रहा है।